गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू ज्ञान ज्योति ऑनलाइन क्लासेस। स्टूडेंट, इन दिस वीडियो वी विल लर्न अबाउट चैप्टर नंबर 5, ओके, दैट फूड एंड डाइजेशन। ओके, सो स्टूडेंट, इन दिस वीडियो वी लर्न अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड, ओके, एंड दैट इज डाइजेशन, ओके, इन आवर बॉडी डाइजेस्टिव सिस्टम, ओके, दैट मेनी ऑर्गन इंक्लूड the digestive system and the function of the digestive system. Okay, so now we come the food. Okay, so student, you know about food is necessary to live. Okay, food is necessary to live. Okay, and all living beings need food for their survival. Okay, and it keeps them healthy. Means I mean to say some that food keep the living beings healthy, okay, and another it also protect them from diseases, okay, and the food that we eat contains some of the nutrients, okay, so some nutrients which is essential for us, okay, that so what is nutrients? Okay, so nutrients means the food that we eat, okay, the food that we eat and some essential for us, okay, some essential substance which, that called that type of food called nutrients. Okay, so nutrients. Nutrients. What is nutrients? The food that we eat. Okay. So the food that we eat contains some essential substances called nutrients. Okay, students. So, nutrients, the food that we eat contains some essential substance called nutrients. Okay, student, देखो यहाँ nutrients किसको कहेंगे? Nutrients वो है जो कि हम खाते हैं. Okay, जिसको हम जो food खाते हैं उसमें कुछ essential substance होते हैं. Means कुछ essential होते हैं जो कि body को growth करने के लिए, body को protect करने के लिए और body को develop करने के लिए कुछ ऐसे substance होते हैं जो कि हमारे लिए बहुत useful होते हैं. तो ऐसे सब्सटेंस को हम जो है वो न्यूट्रिएंट्स. तो न्यूट्रिएंट्स कितने प्रकार के होते हैं? देखो, मेनली फाइव. ओके, सो न्यूट्रिएंट्स वी कैन डिवाइड इनटू फाइव टाइप्स. ओके, सो फर्स्ट कार्बोहाइड्रेट. सेकंड फैट. थर्ड प्रोटीन्स. Four, rockets and water. Okay. Sorry. That vitamins and fifth minerals. Okay, student. So in here there are five types of main essential nutrients and also include. Okay, nutrients that also include that the water and rockets. Okay, water and rockets. So these are all nutrients and these all essential for us. Okay, so देखो next पहले आते हैं carbohydrates. So carbohydrates, what is carbohydrates? So student, you know,
carbohydrate that one type of essential nutrients. Okay, so the carbohydrate which give us more energy. Okay, that carbohydrate give us more energy. Okay, and it is also known as energy giving nutrients. Okay, so why that? This type of means the carbohydrate called energy giving food, because we need more carbohydrate. Okay, we need more amount of carbohydrate. Okay, in our daily life. Okay, so carbohydrate mainly form of carbohydrate two types. Okay, carbohydrate that form two types, means one that sugar, another starch. Okay, so carbohydrate mainly form of two types. Okay, that sugar and starch. Okay, so starch the complex in nature, complex form, and sugar simpler in nature. Okay, so देखो कार्बोहाइड्रेट का दो फॉर्म होते हैं, ये नहीं है कि ये दो टाइप का कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट का ग्रुप अलग है, उसमें जो पॉलीसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड वो अलग से डिवाइड है, लेकिन इसका फॉर्म जो है वो दो टाइप का है, ये सिंपल फॉर्म में रहता है और ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में रहता है। कॉम्प्लेक्स फॉर्म में जब स्टार्च आता है तो इसको स्टार्च को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं सुगर, मीन्स ये अलग अलग फॉर्म है। ठीक है, सो एक कॉम्प्लेक्स नेचर है, एक सिंपलर नेचर है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट हमारे बॉडी के लिए जरूरी होते हैं क्योंकि वो बहुत एनर्जी देते हैं, और सोर्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट किससे मिलता है, जो हम खाते हैं जैसे राइस, राइस जो कि हमको बहुत अमाउंट में चाहिए क्योंकि 320 ग्राम पर डे चाहिए, क्या कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से ही हमारा बॉडी में एनर्जी मिलता है। हम लोग राइस को अमाउंट ज्यादा होता है, ठीक है, और उसमें जो उसके साथ और जो भी खाते हैं, ठीक है, जो करी खाते हैं और पल्स खाते हैं, तो उसका अमाउंट कम होता है क्योंकि ये हम हमारी बॉडी के लिए बहुत ही जरूरी होता है। कौन सा, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का अमाउंट ज्यादा ही लेना चाहिए क्योंकि उससे एनर्जी मिलता है, ज्यादा एनर्जी के लिए हमें कार्बोहाइड्रेट ही लेना चाहिए। ठीक है, और नेक्स्ट फैट। ओके स्टूडेंट, सम एग्जांपल ऑफ दैट द सोर्सेस ऑफ द कार्बोहाइड्रेट, सो सोर्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ओके सोर्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट दैट राइस, ओके राइस एंड पोटैटो, राइस पोटैटो ऐसे सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट फैट, सो व्हाट इज फैट, सो फैट दैट आल्सो एनर्जी गिविंग द न्यूट्रिएंट्स। ओके, सो फैट दैट एसेंशियल फॉर अस, बट द अमाउंट ऑफ फैट वी हैव रिक्वायर अ लिटिल अमाउंट ऑफ, बिकॉज द फैट व्हिच इज द कंटेंट द मेनली फैटी एसिड। ओके, सो फैट, फैट क्या है, ये फैट हमारी बॉडी के लिए लिमिटेड चाहिए क्योंकि ये ज्यादा होने से क्या होता है, ये बॉडी में हमको सिर्फ कम अमाउंट का ही चाहिए, और जितने भी ऑयली फूड होते हैं उसमें फैट होते हैं। ओके, सो मेनली द सोर्सेस ऑफ फैट दैट ऑयली प्रोडक्ट, ऑल टाइप ऑफ ऑयली प्रोडक्ट, ओके दैट चीज, ओके घी, ऑल टाइप ऑफ प्रोडक्ट दैट हैज। ओके नेक्स्ट दैट प्रोटीन्स, स्टूडेंट वी नो अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ दैट प्रोटीन, अबाउट द प्रोटीन, सो प्रोटीन क्या होता है, देखो प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग के लिए, मीन्स प्रोटीन जो होते हैं वो हमारे बॉडी के लिए जरूरी है क्योंकि बॉडी में सेल प्रोड्यूस होता है। ठीक है, सो प्रोटीन दैट इंक्लूड मेनली दी बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट्स, मीन्स द प्रोटीन व्हिच मेक आवर बॉडी परफेक्टली, ओके एंड इट हेल्प फॉर फॉर्मेशन ऑफ न्यू सेल्स। ओके, सम ऑफ द प्रोटीन दैट सोर्सेस ऑफ प्रोटीन, व्हाट इज द सोर्सेस ऑफ प्रोटीन दैट मेनली इंक्लूड पल्सेस, सोयाबीन,
सोयाबीन, मीट, फिश, एग, प्रोटीन, ओके, एंड आवर बॉडी आल्सो कंटेन एंड मेड अप मेनली प्रोटीन, ओके, आवर बॉडी आल्सो मेड अप प्रोटीन इन आवर हेयर, ओके, नेल एंड आवर बॉडी आल्सो, ओके, सो प्रोटीन व्हिच इज बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट, ओके, नेक्स्ट vitamins, vitamins which is essential for us because vitamins that protect our body and vitamin also known as the protective nutrients, okay, protective nutrients that we have need are the small amount, okay, and minerals, okay, so some of the protein vitamins that vitamin A, vitamin B, C, D, E, K. So all these are vitamins. Okay. So vitamins, sources of vitamins mainly fruits and vegetables. Okay. Different fruits and vegetables that the sources of vitamins. Okay. Minerals. Okay. Student, some of the minerals that the protective layer means the protective substance which protect our body, okay, minerals also known as protective nutrients, okay, so minerals, the mainly minerals, some of the examples of minerals like iodine, potassium, iron, okay, so the minerals also that require our body, that iodine, okay, if our body lack of iodine, that what will happen, that the disease, that one type of disease, that the gutter disease, and potassium also essential for us, iron, that formation of blood, which helps the formation of blood, so all these nutrients which is essential for us. Next, the water, okay, so water, mainly water which is essential for us, and water body के लिए जरूरी होता है, water क्या करता है, body के balance करता है water, और water से क्या है कि हमें 2 से 3 liter, 2 to 3 liters per day लेना चाहिए, okay, और water क्या करता है कि वो mainly digestion, absorption और removal of the waste material, इसके लिए mainly ये water help करता है, ठीक है, जैसे body से जो खाते हैं उसको absorb करेगा, ठीक है, और जो waste material है उसको निकालेगा, like sweat, okay, and the form of that form of the absorption, okay, excretion process, okay, and roughness, what is roughness? Roughness mainly known as the fiber, okay, that fiber which is also essential for us because the fibers that help for digestive system, fiber जो होते हैं वो digestive system में help करते हैं, ठीक है, कि ये जो होते हैं ये digest नहीं होते, fiber जो ये roughness जो होते हैं digest नहीं होते, लेकिन वो digestion करने में help करते हैं, ऐसे क्योंकि कुछ होते हैं जो कि वेजिटेबल्स, ओके, लीफी वेजिटेबल्स, लीफी वेजिटेबल्स क्या होते हैं, वो उसमें फाइबर होते हैं, रोफेज, तो वो क्या करते हैं, वो हमारे डाइजेशन ठीक से नहीं होते, लेकिन वो डाइजेशन करने में हेल्प करेंगे, उसको रिमूवल मींस उसको निकालने में हेल्प करेंगे, ओके, सो दिस इज योर फूड दैट द न्यूट्रिएंट्स, ओके, सो दिस इज द डिफरेंट टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट्स, ओके, स्टूडेंट नाउ वी कम द process of cooking, okay, okay, student, so before we are going to cooking process, now we come the balanced diet, okay, so what is balanced diet, so balanced diet which is essential for us because the balanced diet contains balanced amount of all the nutrients, okay, that nutrients that carbohydrate, fats, protein, vitamins, minerals, okay, and we need take balanced diet because
for healthy and fit life. Okay, so in have some of the balance diet that the essential for us, because the it help for growth and development of our body. Okay, so next now come the cooking process. Okay, so what is cooking process? Cooking process, cooking of food, that the cooking make the food that tasty. Okay, tasty and also soft and easy to digest. Okay, so some of the cooking process like that boiling. Okay, boil, stand. Bake, roast, okay, boil, stir, bake, and fry, okay, roast and fry. So all this about the that cooking process. Okay, so cooking process देखो यहाँ cooking जो है वो खाना को tasty बनाता है और उसको सॉफ्ट बनाता है और डाइजेस्ट होने के लिए इजी हो जाता है. अगर हम रो फूड मटेरियल को खाएंगे तो उसमें वो डाइजेस्ट होने में थोड़ा प्रॉब्लम आएगा, लेकिन हम उसको बॉईल कर देंगे या स्टेम कर देंगे, बेक कर देंगे या तो रोस्ट कर देंगे या तो फ्राई करेंगे तो वो क्या होगा, इजी होते हैं खाने के लिए और टेस्ट भी अच्छे आएंगे और वो क्या होगा, डाइजेस्ट के लिए हेल्प करेगा. ठीक है, तो ये सब जो है ये कुकिंग का प्रोसेस है. ओके, हम किसी को उसको उबाल कर भी खा सकते हैं और उसको भाप देकर भी पका सकते हैं और उसको जिसमें भून कर भी खा सकते हैं. ठीक है, और जो कि तावे में उसको सेक कर भी खा सकते हैं और उसको फ्राई कर भी खा सकते हैं. ये सब उसका प्रोसेस है. ठीक है, नेक्स्ट student, now we come some tips for cooking. Okay, so some of the tips that we maintain the cooking. So we must remember the some tips that protect the nutrients. Okay, so wash vegetables before cutting or peeling. Okay, so we should remember that the outer part of the fruits and vegetables, that the when after the washing of fruits and vegetables, that remove from the some of the nutrients. Okay, from the fruits and vegetables. Okay, and second point, do not overcook or deep fry food. Okay, it means the nutrients that destroy the fruits, means do not overcook. देखो, so next use of food. Spices also decrease the food value. Okay, so some of the tips. देखो, अगर कोई हम लोग खाना बनाने से पहले उसको धोते हैं, उसको वॉश करते हैं, तो उसमें क्या होता है कि उसके जो ऊपर का जो पार्ट होते हैं वो उसमें जो विटामिन होते हैं और मिनरल्स होते हैं वो चले जाते हैं, इसलिए प्रॉपर उसको ध्यान रखना चाहिए कि उसका विटामिन ना जाए. सेकेंड होते हैं कि अगर हम उसको ज्यादा फ्राई कर देंगे तो उसका जो विटामिन होते हैं, न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो चला जाता है, इसलिए हमको उसको देर तक फ्राई नहीं करना चाहिए. थर्ड जो होते हैं उसमें अगर ज्यादा हम मसाले, ठीक है, जो डाल देते हैं फूड में, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो खाना का जो टेस्ट है उसको वैल्यू को वो डिक्रीज कर देता है, कम कर देता है. ठीक है, तो ये जो है टिप्स जो कि खाने जो कि कुकिंग के समय हमें ध्यान रखना चाहिए. ठीक है, नेक्स्ट हम आएंगे, नेक्स्ट नाउ वी कम द प्रिजर्वेशन ऑफ फूड. ओके, सो हाउ टू प्रिजर्व द फूड मटेरियल फॉर लॉन्ग टाइम. ओके, सो दैट वी डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोसेस वी कैन यूज. ओके, नाउ दैट वी कैन यूज द डिफरेंट टाइप ऑफ मशीन फॉर फूड प्रिजर्वेशन. ओके ओके स्टूडेंट, now comes the food preservation. Okay, so student, food preservation is the method of keeping the food for long time.
Okay, so some of the preservation method. Okay, so food preservation, the first the method that the freeze it as in ice cream or custard. Okay, second that it can eat as in a time food. Okay, and next salt it. Okay, salt it as in pickles. Okay, next sweeten it as in jam, jelly, and chutney. Next, dehydrate it, remove water by drying the food. Okay, so food preservation की हम लोग फूड को कैसे रख सकते हैं, उसको प्रिजर्व करके कैसे रख सकते हैं, उसको ज्यादा दिन के लिए रख सकते हैं. तो कुछ जो होते हैं फ्रूट्स, उसको हम फ्रिज में करके उसको ज्यादा दिन के लिए उसका लाइफ स्पैन बढ़ा सकते हैं. सेकेंड जो है उसको हम डब्बे में उसको भर कर भी रख सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं. और जो सॉल्ट जिसमें डालते हैं, जिसमें अचार भी, ठीक है, तो अचार में सॉल्ट डालने से उसमें उसका टाइम जो होते हैं उसका टाइम ड्यूरेशन बढ़ जाता है और वो ज्यादा दिन तक रह जाता है, प्रिजर्व होकर रहेगा. ठीक है, नेक्स्ट है जो जाम जेली एंड चटनी. उसमें क्या है कि उसका हम लोग उसको प्रिजर्व करके रखते हैं. ठीक है, जो फ्रूट्स होते हैं जो एक समय के लिए वो जो उसका डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो उसको हम रख के उसको प्रिजर्व करके जाम जेली एंड चटनी बना सकते हैं. नेक्स्ट डिहाइड्रेट इट, रिमूव वाटर बाय ड्राइंग दी फूड. मीन्स हम उसके जो फूड वेजिटेबल्स होते हैं उसका वाटर को उसको कम करते हैं, मीन्स उसको ड्राई करके सुखा कर उसको हम ज्यादा दिन के लिए प्रिजर्व कर सकते हैं. ठीक है, तो ये है फूड प्रिजर्वेशन. ओके, फूड प्रिजर्वेशन मेथड एंड टेक्निक. ओके, सो नाउ वी कम टू द डाइजेस्टिव सिस्टम. ओके, व्हाट इज डाइजेस्टिव सिस्टम स्टूडेंट? डाइजेस्टिव सिस्टम मेनली इंक्लूड दैट स्टार्टिंग माउथ टू एनस. ओके, सो डाइजेस्टिव सिस्टम द डिफरेंट ऑर्गन दैट student, now we call the digestive system. Okay, in our body. Okay, student, what is digestion? Okay, so digestion, the nutrients, means the different type of nutrients, that the carbohydrate, that protein, like fat, okay, in our food are broken into simpler form, means the food, that the complex form, that broken into simpler substances and the absorb by blood. Okay, and absorb by blood, and this process is called digestion. Okay, so digestion in our body. Okay, student, in here this the digestive system. Okay, there are different types of organs. Okay, so digestive system mainly include that organ, that mouth. Okay, and food pipe. Food pipe also known as oesophagus. Oesophagus. Okay. And next the organ liver. Okay. Then stomach. Okay. Next the pancreas and small intestine and large intestine, and then the end part of the our digestive system, that the anus. Okay. So this is our digestive system. So what is the function of the starting to end? Okay, so now we consider the mouth. Okay, student, the first digestive system, the first part is the mouth. Okay, in here, when we take the food substance that we mix with the saliva. Okay, saliva means that the liquid substance which secreted from the salivary gland. Okay, that after the mixing of saliva, that food goes to through the food pipe. That food pipe also known as oesophagus. Okay, so food pipe that enter the food pipe to the stomach. Okay, so stomach that the store the food material, and in here there are different type of digestive juice. Okay, so in here one type of that organ that present liver which is secreted the bile juice. Okay, livers which is secreted the bile juice, and next the pancreas. Okay,
pancreas, which is also a secret that the two types of enzyme, that enzyme name lipase and trypsin. Okay, so that type of enzyme that easily digest the fat substance, means the easily digest the substance of complex substance to convert into simpler form. Okay, so next, after the enter the food to stomach, that it goes to the small intestine. Okay, small intestine, and in the small intestine there are many blood vessels which are attached with the small intestine. Okay, so blood vessel, that the that vessels are known as the villi. Okay, and villi absorb the useful substance. Okay, villi that absorb the food substance and which remove the waste material. Okay, to the large intestine. Okay, so after the absorb the food material, the food material means the waste material which goes to large intestine. Okay, so large intestine that remove the waste material through the anus. Okay, so this is the part of the digestive system, means the starting mouth and ending that anus. Okay, so in here there different types of the organs, that mouth, food pipe, liver, pancreas, anus, stomach, small intestine, large intestine. Okay, so student देखो, यहाँ starting से देखो, mouth से यहाँ देखो, यहाँ से खाना हम खाएंगे, उसके बाद उसमें जो सेलिवा होते हैं, सेलिवा का मतलब होते हैं लार, तो वो जो है वो सेलिवा खाने को मिक्स करते हैं, ठीक है, लिक्विड सब्सटेंस में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद ये खाना जाएगा हमारे स्टोमक में, ठीक है। तो यहाँ जो है, यहाँ कुछ जूस सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, जूसी सब्सटेंस होते हैं जो कि एंजाइम, ठीक है, और जो कि जो भी सब्सटेंस आएगा उसको वो सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ आने के बाद ये सीधा जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद ये क्या होगा कि जो यूजफुल है, जो हमारे लिए जो बेनिफिशियल है, वो सब्सटेंस को क्या करेगा, वहां जो ब्लड वेसल होते हैं वो सब एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। एब्जॉर्ब करने के बाद क्या होगा, जो बच जाएगा, तो यहाँ क्या होगा इस स्मॉल इंटेस्टाइन में, कि यहां से कुछ लीवर से बाइल जूस आता है, बाइल जूस जो एंजाइम होता है, ठीक है। और पैनक्रियास से क्या होता है, पैनक्रियास भी इसमें अटैच है, तो पैनक्रियास से दो टाइप का जो एंजाइम आता है, वो एंजाइम जो होते हैं ट्रिप्सिन और लिपेज, वो जो एंजाइम होगा वो खाना को और उसको मिक्स करेगा, मींस फैट टाइप का सब्सटेंस जो होते हैं फैट और प्रोटीन, उसको पूरा तरह से डाइजेस्ट करेगा, मींस फैट और प्रोटीन यहाँ पर आने तक वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में रहता है, उसको सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कन्वर्ट करने के बाद यहाँ जो है वाटर भी यहाँ से क्या होगा कि यहाँ एब्जॉर्ब करेंगे, ब्लड एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब करने के बाद वो सीधा वहां यहाँ से किडनी तक पहुंचाता है, किडनी में पहुंचाने के बाद वहां से फिल्ट्रेशन होकर यूरिन बनता है, ठीक है। तो वाटर भी यहीं पे आएगा और फूड भी यहीं पे आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो यहां से फिर जो यूजफुल नहीं है, वेस्ट मटेरियल है, उसको ये एनोस जो है वो रिमूव कर देगा, ठीक है। और तो ये जो प्रोसेस है, ये डाइजेशन, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है हमारे बॉडी से, ये स्टार्टिंग खाना से, हमारे खाना जाते समय हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब होता है, एब्जॉर्ब होने के बाद वेस्ट मटेरियल को रिमूव कर देता है। तो ये जो है ये डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना सभी को, कि ये जो ऑर्गन होते हैं स्टार्टिंग से एंड तक, ठीक है, और सिस्टम जो है वो बहुत सिंपल है, स्टार्टिंग से आएगा खाना और यहाँ सब स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। और यहाँ से इनका काम क्या है, लिवर और पैनक्रियास का, कि ये जो है ये जूस सीक्रेट करते हैं, मीन्स इसमें जो है एंजाइम जो होते हैं वो खाने को मिक्स करके उसको बॉडी में यूजफुल को बॉडी में भेज देंगे और बाकी जो हार्मफुल है उसको बाहर निकाल देंगे। तो ये जो है डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है। सो स्टूडेंट, योर चैप्टर नंबर 5 इज कंप्लीटेड स्टूडेंट। सो आई होप
you understood properly. So next class we will discuss chapter number 6. Okay.